Good afternoon, everyone. Good afternoon, sir. Good afternoon. So, in the today's class, our objective is to find or to perform force analysis on this per year. So this is the objective. So the problem given is just like this is gear number one, and that is in mesh with the gear number two. So this is gear number one. This is gear number two. This gear. Sir, ये right वाला portion दिख नहीं रहा है. Okay. So there is gear number one, then gear one is in mesh with gear two. Gear two on the same shaft, there is gear number three. And this gear three is in mesh with gear number four. So this is a question given to us, compound gear train. Some data is given. Just I note down the data first. So this question is on page number 678. The short question and problem is 17.4. Page number is 678. So just refer. I am reading the question. Train of spur gears. It's shown gear one is the driving gear and transmits 5 kilowatt power at 720 RPM. So power is 5, RPM is 720. And just by these two things, we can find the torque. So what is the torque? Torque is simple. 60 10 to the power 6 multiplied by kilowatt divided by 2 pi n. Just put the values. Calculator saath mein rakhi na sabhi. Multiplied by 5, 2, 5, 7, 20. Just solve. Batai kitna aa raha. मैं जब तक क्वेश्चन आगे पढ़ता हूं जब तक सॉल्व करिए आप इसे. द नंबर ऑफ द टीथ ऑन गियर 1 2 3 4 आर 20 50 30 एंड 60. सो जेड 1 इज 20, जेड 2 इज 50, जेड 3 इज 30. सर प्रॉब्लम कौन सी है सर? ये प्रॉब्लम इज पेज नंबर 678 एंड 17.4 प्रॉब्लम नंबर. ऑथर इज बीबी भंडारी. So these are the teeth given. The module for all the gears is 4 mm. M is 4 mm. The gears have a 20 degree full depth involute profile. So gears in case mein kai sari profile use hoti hai. One is alpha is 14.5 degree. And alpha is the pressure angle, so it is known as 14.5 degree profile. Alpha is 20 degree pressure angle, so it is 20 degree full depth profile, and alpha is 20 degree stub tooth. Okay, so when the these pressure angles, these three profiles are mainly used in the industrial application. So in this our question, alpha is given 20 degree, so pressure angle is alpha. What is the difference between full depth and stub tooth? Suppose this is the tooth. So this is the height of the tooth. And due to some reason, we crown the height somewhat. So height is deducted. Height is less. I'm crowning kar dete hain due to some reasons sometimes. So height decreases. Due to the height decreases, the bending moment coming on the tooth decreases. Now bending moment is force multiplied by distance. So distance is basically height. So when height is crowned, the distance decreases, so that bending moment decreases,
when bending moment decreases, less bending stress is produced. And less due to less bending stress, the thickness, the strength of the tooth is increased. And the tooth can bear more load. So this is some advantage of the stub tooth over the full depth, right? तो अभी सिर्फ इतना ही कि तीन तरह की प्रोफाइल गियर के केस में ज्यादा होती है, है ना। एक एक वो भी बताया था मैंने कि एक इनवॉल्यूट प्रोफाइल होती है, एक साइक्लोइड प्रोफाइल होती है, ठीक है। साइक्लोइड प्रोफाइल इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ टू कर्व्स, सो इट इज नॉट यूज्ड इन द इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस, है ना, वेरी रेयरली यूज्ड। दीस थ्री प्रोफाइल्स इन व्हिच अल्फा इज डिटरमाइंड, दीज ऑल बिलोंग्स टू इनवॉल्यूट प्रोफाइल। This are part of involute profile for the different pressure angle. In our question, alpha is given 30 degree. Four gears, number of the teeth are given. So what is the answer for this torque? 66314.5 Newton mm. So torque is available to us. Okay. Now I am question ki last line pad raha hun. Calculate the tangential and radial components of the tooth forces. ठीक है, tangential component निकालना है, radial component निकालना है, ठीक है। Tooth forces दो component है, one is tangential, which is responsible for the bending of the teeth, and radial component is responsible for the compressive stresses produced in the teeth. So we have to find both the forces between gear 1 and 2. Gear 1 और gear 2 के बीच में क्या क्या forces हैं? तो tangential को मैं नाम दे रहा हूं PT1 और इसको नाम दे रहा हूं PR1. So these are the forces between gear 1 and gear 2. Similarly, between 3 and 4, the forces may be PT3, PT4, है ना? So here PT1 equal to PT2. PR1 is PR2. देखो, इन दोनों के बीच में टेंजेंशियल कंपोनेंट लगेंगे, टेंजेंशियल फोर्स आएगा। तो जो गियर 1 पर फोर्स आ रहा है वो तो PT1 है, गियर 2 पे जो फोर्स आ रहा है वो PT2 है, बट दे आर बोथ इक्वल, दे आर इक्वल इन मैग्नीट्यूड बट अपोजिट इन डायरेक्शन, दे आर इक्वल इन मैग्नीट्यूड बट अपोजिट इन डायरेक्शन। तो गियर 1 और 2 का इसमें फ्री बॉडी डायग्राम बना, तो देखिए कुछ इस तरह से बनेगा। दिस इज गियर नंबर 1, दिस इज गियर नंबर 2, दिस इज द पिच पॉइंट, दिस इज आल्सो द पिच पॉइंट, है ना। लेट दिस गियर इज रोटेटिंग इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन। क्वेश्चन में तो कुछ गिवन नहीं है कि डायरेक्शन, कौन सी डायरेक्शन में गियर 1 इज रोटेटिंग, है ना। सो वी आर अज्यूमिंग दैट गियर 1 इज रोटेटिंग इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन, है ना। यू मे अज्यूम इट इज रोटेटिंग इन एंटी क्लॉकवाइज, है ना। उससे आंसर्स पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, फोर्सेस की वैल्यूज पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो कोई भी एक डायरेक्शन हमने अज्यूम कर ली, लेट द गियर 1 इज रोटेटिंग इन क्लॉकवाइज, सो गियर 2 विल रोटेट इन एंटी क्लॉकवाइज। ओके, सो दिस इज द ड्राइवर, दिस इज द ड्रिवर, दिस इज द ड्राइवर, दिस इज द ड्रिवर। सो ऑन ड्राइवर this is the tangential force PT1, किसी की direction में आ जाएगा, and on this teeth the direction will be opposite. So PT1 is the action, PT2 is the reaction. Their magnitude will be equal, but direction will be opposite. Similarly, the radial component PR1 always act towards the center of the gear. So this is the center, and this is also the center. So radial component of gear 1 is PR1, the radial component of gear 2 is PR2. So PR1 and PR2 also must be equal, na? They will be equal honge, their magnitude will be equal, their direction will be opposite. So that's why I am writing it here, PT1 equal to PT2, hame find karna hai, dono ka magnitude barabar hoga, direction opposite hogi. Similarly, radial component magnitude barabar hogi, direction opposite hogi, ye baat hogi gear 1 aur 2 ke liye. अब गियर 3 और 4 के लिए जब हम करेंगे तो हम आई विल राइट वी हैव टू फाइंड PT3 एंड PT3 मस्ट बी इक्वल टू PT4 एंड PR3 मस्ट बी इक्वल टू PR4. सो ये वाली जो बात है दैट इज बिटवीन गियर 3 एंड 4.
हाउ मेनी फोर्सेस आर देयर 1 2 3 4 5 6 7 8 टोटल 8 फोर्सेस टोटल 8 फोर्सेस उसमें से हमें चार फाइंड करने हैं चार फाइंड हो जाएंगे तो बाकी चार अपने आप फाइंड हो जाएंगे क्योंकि उनके मैग्नीट्यूड इक्वल होंगे सो वी हैव टू हमने क्या किया टॉर्क निकाल दिया अभी टॉर्क जो है 66314 ये जो टॉर्क है ये कौन से गियर का टॉर्क है गियर 1 या गियर 2 या गियर 3 या गियर 4 किसका टॉर्क है अच्छा चलो बताओ ये पावर जो है 5 किलोवाट पावर क्वेश्चन में दे रखी है ये पावर कौन से गियर पर है पहले पर है दूसरे पर है तीसरे पर है चौथे पर है कहां की पावर है ये एनीवन प्लीज रिस्पॉन्ड बोलिए कहां की पावर है 5 किलोवाट ड्राइवर की है ड्रिवन की है ड्राइवर की है ड्रिवन की है दिस इज द फर्स्ट ड्राइवर सेकंड ड्राइवर फर्स्ट ड्राइवर लास्ट ड्रिवन तो लास्ट ड्रिवन का पावर है ये कहां का पावर है सर ड्रिवन का पावर ड्रिवन मतलब दो ड्रिवन है सो टू ड्रिवन है फोर ड्रिवन है तो आप कौन से ड्रिवन का बता रहे हैं सेकंड ड्रिवन का है सर सेकंड ड्रिवन का है आपको कैसे पता लगा कि सेकंड ड्रिवन का है क्यों ये फोर्थ ड्रिवन का नहीं है या कि क्यों ये ड्राइवर का नहीं है क्यों ये इस ड्राइवर का नहीं है कहीं क्वेश्चन में लिखा है क्या ऐसा हां नहीं सर आईडिया लगाया हाँ तो अब इसके बारे में सुनिए देखिए ये गियर और ये गियर आपस में मैच नहीं है ना दे आर रोलिंग So the friction between 1 and 2 is a rolling friction. कैसा friction है? Friction दो तरह के होते हैं। एक rolling friction होता है और एक sliding friction होता है। ठीक है? Sliding friction. So जो coefficient of friction होता है mu, वो rolling friction का जो coefficient होता है that is very very small. है ना? 0.00 कुछ value आती है rolling friction. And sliding friction की जो value है वो coefficient friction काफी high होता है। ठीक है तो स्लाइडिंग फ्रिक्शन की वजह से हीट जनरेट होती है क्योंकि उसका कोफिशिएंट फ्रिक्शन ज्यादा है तो ज्यादा हीट जनरेट होती है और रोलिंग फ्रिक्शन इज वेरी वेरी स्मॉल तो जो हीट जनरेट होती है दैट इज वेरी वेरी स्मॉल ठीक है तो फ्रिक्शन की वजह से हीट जनरेट होती है हीट में कुछ एनर्जी लॉस हो जाता है पावर लॉस हो जाता है तो इस वजह से पावर घट जाती है स्लाइडिंग फ्रिक्शन के केस में रोलिंग फ्रिक्शन के केस में भी पावर घटती है लेकिन बहुत ही कम घटती है है ना जैसे 5 किलोवाट है तो इस गियर पर 5 किलोवाट है तो अगले गियर पर पहुंच जाएगी 4.99999 सो वेरी लेस पावर इज रिड्यूस्ड पावर लॉस इज वेरी वेरी स्मॉल ड्यू टू रोलिंग फ्रिक्शन दैट्स व्हाई वी कंसीडर पावर इज 5 किलोवाट हियर 5 किलोवाट हियर 5 किलोवाट हियर 5 किलोवाट हियर पावर इज सेम थ्रू आउट द प्रोसेस देयर इज नो पावर लॉस इन केस ऑफ स्पर गियर्स बिकॉज़ फ्रिक्शन कोएफिशिएंट इज वेरी वेरी स्मॉल ड्यू टू रोलिंग ठीक है तो इस पर गियर के केस में फ्रिक्शन को जनरली भी नेगलेक्ट तो यहां जो 5 किलोवाट पावर है तो ये 5 किलोवाट पावर एवरी गियर है ना इस शाफ्ट में भी 5 किलोवाट है यहां भी 5 किलोवाट है इस शाफ्ट में भी 5 किलोवाट है गियर्स पे भी 5 किलोवाट है एवरीवेयर द पावर इज कांस्टेंट ओके नाउ माय सेकंड क्वेश्चन अब आपने ये टॉर्क निकाला 66,314 ये टॉर्क आया ठीक है तो ये टॉर्क आपका कौन से गियर का टॉर्क है फर्स्ट का है सेकंड का है थर्ड का है फोर्थ का है फिर से जवाब दीजिए एनीवन पावर की बात तो हो चुकी है हमारी तो देखो ये पता करने के लिए बहुत आसान है आपने फॉर्मूला यूज किया 16/6 किलोवाट डिवाइडेड बाय 2π ये n आपने आरपीएम यूज करी तो ये आरपीएम कितनी दे रखी थी 720 आरपीएम ये कौन से गियर की आरपीएम है फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ जनरली जो आरपीएम दे रखी होती है वो फर्स्ट ड्राइवर की आरपीएम दे रखी होती है ना बाय डिफॉल्ट क्वेश्चन में कुछ भी मेंशन नहीं है यू कैन कंसीडर पावर इज 5 किलोवाट एट फर्स्ट आरपीएम इज 720 बिकॉज दिस इज द फर्स्ट ड्राइवर यहां से शुरुआत हो रही है इनपुट यहां से शुरू हो रहा है ठीक है तो आरपीएम आपने कौन से गियर की यूज करी है 720 फर्स्ट गियर की यूज करी है इसलिए ये जो टॉर्क निकला है ये टॉर्क आपका गियर नंबर 1 का टॉर्क
66,314 जो आपका टॉर्क है वो कौन से गियर का है? फर्स्ट गियर का। अब बताओ क्या टॉर्क कम होता जाएगा या बढ़ता जाएगा या कॉन्स्टेंट रहेगा? फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ सभी गियर्स की बात कर रहा हूं, क्या टॉर्क कॉन्स्टेंट रहेगा थ्रू आउट या चेंज होगा या चेंज नहीं होगा या चेंज होगा? आरपीएम चेंज होगा तो टॉर्क भी चेंज होगा। हाँ, टॉर्क होता है फोर्स इनटू रेडियस, फोर्स इनटू डिस्टेंस, है ना? तो टॉर्क की जो वैल्यू होती है MT1 इज गिवन बाय फोर्स मल्टीप्लाइड बाय D/2। दिस इज द फार्मूला फॉर टॉर्क आल्सो। सो व्हेन डायमीटर चेंजेस, डायमीटर ऑफ द गियर चेंजेस, द टॉर्क चेंजेस, है ना? तो देखो इन दोनों गियर्स के बीच में किसका डायमीटर ज्यादा है, 2 का या 1 का? देखो 1 पे टीथ है 20 और 2 पे टीथ है 50, तो किसका डायमीटर ज्यादा हुआ? सेकंड गियर का डायमीटर ज्यादा है। सेकंड गियर का डायमीटर ज्यादा है इसलिए वहां पर टॉर्क ज्यादा होगा, क्योंकि इन दोनों के बीच में जो फोर्स होगा वो तो इक्वल ही है। PT1 PT2 दे आर इक्वल इन मैग्नीट्यूड बट अपोजिट इन डायरेक्शन, है ना? तो PT1 तो कांस्टेंट हो गया दोनों गियर के लिए, गियर 1 और गियर 2 के लिए PT1 तो कांस्टेंट हो गया मैग्नीट्यूड में, लेकिन डायमीटर चेंज हो रहा है इसलिए गियर 2 का टॉर्क ज्यादा होगा, गियर 2 का टॉर्क ज्यादा होगा। अब बताओ गियर 3 का टॉर्क के बारे में बताओ, उसका क्या होगा? गियर 2 का ज्यादा होगा या गियर 3 का ज्यादा होगा? यस, देखो इसका डायमीटर निकाल लेते हैं, टॉर्क का ज्यादा होगा। हां बोलिए बोलिए क्या कह रहे हैं? देखो D1 है ना, D इक्वल टू क्या होता है? MZ, ये हमने मॉड्यूल की डेफिनेशन में पढ़ा है, D इक्वल टू MZ। तो D1 इक्वल टू MZ1, M की वैल्यू कितनी है मॉड्यूल 4 है ना, Z1 की वैल्यू कितनी है, D कितना है इस पर 20, सो 4 इनटू 20 इज 80 mm। तो इस गियर का जो डायमीटर है दैट इज 80 mm, व्हाट इज द डायमीटर फॉर D2? MZ2, M इज 4, Z2 is 50, 50 into 4, 200 mm. What is the diameter of D3? D3 की value कितनी है? MZ3, M is 4, Z3 is 30, 30 into 4, 120 mm. What is the diameter of D4? MZ4, M is 4, Z4 is 60, so it is 240 mm. ठीक है, अब आपके पास चारों gear के diameter available हैं, 80, 200, 120, 240। अब आपको ये बताना है कि गियर 2 का टॉर्क गियर 3 के टॉर्क से क्या रिलेशन रखता है, मतलब किसका ज्यादा है, गियर 2 का या गियर 3 का? एनीवन हाँ बताओ। तो इसमें मेरा कहना ये है कि न तो गियर 2 का ज्यादा होगा ना गियर 3 का ज्यादा होगा, दोनों के आपस में इक्वल होंगे, बिकॉज दे आर ऑन द सेम शाफ्ट, दे आर ऑन द सेम शाफ्ट, एक ही शाफ्ट पे जितने भी गियर होंगे उन सभी के टॉर्क बराबर ही होंगे, ठीक है, बराबर ही होंगे। तो जो टॉर्क MT2 का होगा वही वैल्यू MT3 की होगी, फिर MT3 और MT4 में आप देखेंगे तो वहां चेंज आएगा और MT4 ज्यादा होगा क्योंकि वहां पे डायमीटर ज्यादा है, इन दोनों के फोर्स आपस में इक्वल होंगे, ठीक है, लेकिन टॉर्क इसका ज्यादा होगा फोर्थ नंबर की गियर का, ठीक है। तो चलिए ये तो टॉर्क के बारे में हमारी बात हो गई, फ्री बॉडी डायग्राम हमने समझ लिया। तो ये फ्री बॉडी डायग्राम किसका है? गियर 1 और गियर 2 का, राइट? तो हमने टॉर्क निकाल लिया है, MT1 66,314, ये गियर 1 का टॉर्क, राइट? अब बताओ गियर 2 का टॉर्क कितना होगा? देखो गियर 2 के टॉर्क के लिए 60 × 10⁶ इनटू पावर तो 5 ही रहेगी, थ्रू आउट पावर इज कांस्टेंट बिकॉज़ वॉल्यूम फ्रिक्शन इज वेरी वेरी स्मॉल एंड 2 पाई n। अब मान लो n की जगह मैं यहां पर पहले n1 दिया है, अब मैं यहां n2 ले लूं, n2 गियर 2 की आरपीएम, तो देखो इसकी आरपीएम 720 है, तो इसकी आरपीएम क्या है? आरपीएम और डायमीटर में या आरपीएम और टीथ में आपने रिलेशन पढ़ा है, n1 / n2 =
ये रिलेशन हमने थ्योरी क्लास में प्रूफ किया है n1 by n2 equal to z2 by z1. तो n1 की वैल्यू यहाँ पे 720 आरपीएम है, n2 हमारे लिए अननोन है, z2 की वैल्यू क्वेश्चन में 50 दे रखी है एंड z1 20 है, इसको सॉल्व करिए और n2 बताइए कितना आता है। मेरे ख्याल से 288 आरपीएम हमारे पास, चेक कर लीजिए। इज इट कमिंग 288 आरपीएम? यस सर। यदि 288 में यहाँ पे यूज कर लूं n2 की जगह पर, ये हो जाएगा 60 × 10⁵ × 5 / 2π × 288। इसको सॉल्व करिए कितना डॉट आता है। यस टॉर्क की वैल्यू बता दीजिए कितनी वैल्यू आ रही है। ये थोड़ी ज्यादा ही है, इसका 3614 है, तो इसका ज्यादा ही है, ये बड़ा ही है, इसके टी ज्यादा है। 1657864 न्यूटन मिलीमीटर। गुड, तो देखिए हमने दोनों गियर्स का टॉर्क निकाला, ठीक है। अब देखो इसका रिवॉल्यूशन क्या है, 720 रिवॉल्यूशंस पर मिनट, एक मिनट में 720 रिवॉल्यूशन कर रहा है। इट इज रोटेटिंग एट 288 आरपीएम, तो इसके रिवॉल्यूशन एक मिनट में 288 हो रहे हैं, ठीक है। अब बताओ गियर थ्री के कितने रोटेशन हो रहे हैं एक मिनट में, बिकॉज सेकंड एंड थर्ड गियर आर ऑन द सेम शाफ्ट, सो देयर रोटेशंस विल बी इक्वल, their rotations will be equal. ये 288, ये भी 288. तो देखो n1 की वैल्यू 720, याद रखना, n2 की वैल्यू 288, n3 की वैल्यू वो भी 288, क्योंकि they are on the same shaft, ये दोनों same shaft पे हैं, उनके RPM equal होगी। अब RPM equal होगी तो torque भी equal होगा, है ना, तो MD2 और MD3 बराबर होंगे, एंड व्हाट इज N4? N4 फिर उसी लॉजिक से निकाली जा सकती है, N4 by N3, N4 divided by N3 equal to Z3 by Z4. So N4 is unknown, N3 is 288, Z3 is 30, Z4 is 60, so it is 30 divided by 60. बताइए, सॉल्व करिए N4 कितना है? 144. तो N4 is 144 RPM. Correct? तो देखिए अब हमारे पास सारे gears की RPM है, सारे gears का diameter है, सारे gears की teeth available है, तो फिर तो हमें force निकालने में क्या problem है? No problem in the force. Force तो बड़े आराम से निकलेंगे आप, ठीक है। अब देखो force को आराम से निकलेंगे, force होता क्या है? देखो टॉर्क का फॉर्मूला मैंने क्या बताया था कि आपको, टॉर्क इज गिवन बाय पीटी इनटू डी बाय 2, तो पीटी का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, 2mt बाय डी, सो पीटी इज गिवन बाय 2mt डिवाइडेड बाय टी। यदि मैं गियर 1 की बात करूंगा तो d1 फोर्स हो जाएगा pt1 2mt बाय d1, ये भी mt1। अब ये पहले नंबर गियर में बात हो रही है तो हर चीज 1 गियर का लेंगे, डायमीटर गियर 1, टॉर्क गियर 1, फोर्स कौन गियर 1, तो व्हाट इज द आंसर, 2 × 66 314.5 × d1 हमारा कितना था, 80 है। सॉल्व करें, सॉल्व करें, PT1
1658. So PT1 हमारा आंसर आ गया 1658. राउंड ऑफ करके बोले चलो 1658 न्यूटन. ठीक है, राउंड ऑफ करके कोई दिक्कत नहीं, 1658 न्यूटन हो गया. ठीक है, PT1 निकल गया हमारा, पहले के का काम हो गया. अब PT2 बताओ कितना होगा. एनीवन सर इक्वल होगा PT1 के. इक्वल होगा, सेम होगा, बिल्कुल सही है, क्योंकि एक एक्शन है तो दूसरा रिएक्शन है. फ्री बॉडी डायग्राम में हमने देखा था एक एक्शन है तो दूसरा रिएक्शन है. ठीक है, तो आप डायरेक्टली लिख सकते हैं कि PT1 PT2 इक्वल होंगे, अदरवाइज आप फॉर्मूले से निकालेंगे तो भी इक्वल ही आएगा, है ना. फॉर्मूले से कैसे निकाल सकते हैं आप, फॉर्मूला लगाने के लिए वही लगाओगे आप, PT2 इक्वल टू ट्वाइस MT2 डिवाइडेड बाय PT2. अब देखो 2 MT2 आपको पता है कितना है, 1657864 डिवाइडेड बाय d2 हमारा कितना है 200 है. जरा एक बार क्रॉस चेक कर लो इतना ही आ रहा है कि नहीं आ रहा है. 100% इतना ही आएगा, जस्ट चेक. Yes, सही बात है, बिल्कुल सही. इसलिए इसे करने की जरूरत नहीं, मैंने तो आपको बस क्रॉस चेक करा दिया है. There is no need to do it. Once PT1 is available, you can directly write PT2 will also be this. Tangential force is always equal in magnitude, है ना, but opposite in direction for the massing gears. In massing gears के लिए tangential equal होंगे, right? PT1. अब देखो PT1 जब पता है तो क्या हम PR1 निकाल सकते हैं. PT1 मल्टीप्लाइड बाय टेंजेंट ऑफ अल्फा, ये हमने फॉर्मूला प्रूव किया था थ्योरी क्लास में कि रेडियल कंपोनेंट इज गिवन बाय टेंजेंशियल कंपोनेंट मल्टीप्लाइड बाय टेंजेंट अल्फा. अल्फा इज द प्रेशर एंगल. तो PT1 इज 1658 टेंजेंट ऑफ 20 ऑफ थीटा. कैलकुलेटर सभी लेके बैठा करें, थोड़ा जल्दी रिस्पॉन्स मिल जाता है ना. 1658 10 20 सॉल्व करें कितना, 603.46 न्यूटन. 603.46 न्यूटन. ये हमारा रेडियल कंपोनेंट निकल गया गियर 1 पर. अब गियर 2 का रेडियल कंपोनेंट क्या होगा, नहीं होगा, सेम, बिल्कुल सही, सेम ही होगा. 603.46 न्यूटन, इक्वल इन मैग्नीट्यूड बट अपोजिट इन डायरेक्शन. ठीक है, फ्री बॉडी डायग्राम ने बना ही लिया था. तो गियर 1 और 2 का फोर्स एनालिसिस कंप्लीट होता है, दोनों का टेंजेंशियल कंपोनेंट मिल गया, दोनों का रेडियल कंपोनेंट मिल गया, तो फोर्स एनालिसिस ऑफ फर्स्ट स्टेज इज कंप्लीट. नाउ इन सिमिलर फैशन वी कैन डू द फोर्स एनालिसिस ऑफ गियर 3 एंड गियर 4, है ना. आप स्वयं कर सकते हैं, कर पाएंगे गियर 3 और गियर 4 की फोर्स एनालिसिस. यस सर, बड़े आराम से कर लेंगे ना. चलिए, समय है आपके पास 2 मिनट, करिए ना, बताइए मुझे कितना कितना आएगा. जब तक मैं 3 और 4 का फ्री बॉडी डायग्राम बना लेता हूं, दिस इज गियर 3, दिस इज गियर 4, दिस इज सेंटर O3, दिस इज सेंटर O4. ठीक है, अब ये क्लॉकवाइज घूम रहा था तो ये एंटी क्लॉकवाइज था, ये एंटी क्लॉकवाइज था तो ये भी एंटी क्लॉकवाइज ही होगा, एक ही शाफ्ट पर है ना. दिस इज एंटी क्लॉकवाइज, तो ये गियर 3 भी एंटी क्लॉकवाइज ही होगा. तो गियर 3 की डायरेक्शन मैंने कर दी एंटी क्लॉकवाइज. इफ गियर 3 इज एंटी क्लॉकवाइज देन गियर 4 इज क्लॉकवाइज. यहां पे मैं बता सकता हूं दिस इज PT3 एंड दिस इज PT4, अगेन इक्वल इन मैग्नीट्यूड
but opposite direction. Radial component is very easy. Always act towards the center of the gear. So this is PR4, and this also acts towards the center of the gear, and this is PR3. So this is the free body diagram of gear 3 and 4. Or you can say second stage of compound gear train. So first stage, second stage, compound gear. फ्री बॉडी जरूर बनाने एग्जाम में क्वेश्चन आता है फोर्स एनालिसिस का मेक द फ्री बॉडी डायग्राम तो बताइए जरा कितना PT3 कितना आया किसी ने किया हो तो PT3 तो सिंपल PT3 इज गिवन बाय 2 MT3 डिवाइडेड बाय D3 2 टाइम्स MT3 अब MT2 और MT3 आपस में क्या है इक्वल बिकॉज दे आर ऑन द सेम शाफ्ट तो उतना ही आ जाएगा तो MT3 की वैल्यू सेम हो जाएगी 1657 86.4 डिवाइड बाय D3 120 बस इसको सॉल्व कर दीजिए आपका PT3 आ जाएगा 2763.1 न्यूटन 2763.1 Very good. So this is PT3. अच्छा बताओ PT4 कितना होगा? Sir, equal to PT3. Very good. So PT4 is also 2763.1. अब हमें निकालना है PR3. तो PR3 कितना हो जाएगा? PT3 tangent of alpha. So PT3 is 2763.1. Tangent of 20. So 1005.68 newton. 5.68 newton. It is PR3. And what about PR4? Equal. So PR4 is also same. 1005.68. So this completes force analysis of the second stage. है ना यहाँ तक कोई डाउट हो तो बताइए अब हम मैटलैब प्रोग्राम की तरफ जाएंगे है ना वी विल मेक द मैटलैब प्रोग्राम फॉर दिस होल फोर्स एनालिसिस ठीक है कोई डाउट हो तो बताइए हमने फोर्स एनालिसिस कर लिया हमने 8 फोर्स निकाल लिए मतलब 4 निकाल लिए 4 वो सेम होते हैं तो 8 हो गए है ना आप देख रहे हैं 8 है ना ये देखो PT1 PT2 2 हो गए PR1 PR2 4 हो गए PT3 PT4 6 PR3 PR4 8 8 फोर्स So force analysis is complete. Now I am moving towards the MATLAB program. MATLAB program में सबसे पहले क्या कमांड लिखी जाती है clear all और clear ये प्रोग्राम तो मैं करा चुका हूँ ना आपको पहले yes हेलिकल स्प्रिंग का कराया था तो हम बिल्कुल उसी तरह से चलेंगे क्लियर ऑल एंड क्लियर अच्छा मैटलैब आपके कंप्यूटर्स में लोड नहीं होगा तो आपको मैंने एक सजेस्ट किया होगा ऑक्टेव पिछली क्लास में बताया था ऑक्टेव के बारे में या नहीं आपको मैटलैब प्रोग्राम मैटलैब आपके लैपटॉप पे यदि नहीं भी है तो हमारे पास एक फ्रीली सॉफ्टवेयर अवेलेबल है ऑक्टेव गूगल में डालिएगा GNU ऑक्टेव है ना GNU एक लिंक आ जाएगी उस लिंक को डाउनलोड करिएगा इंस्टॉल करिएगा ऑक्टेव चलने लग जाएगा ऑक्टेव और मैटलैब की कमांड्स बिल्कुल सेम 100% एंड इट इज फ्रीली अवेलेबल तो ऑक्टेव विंडो के अंदर कोडिंग आप लिखेंगे पहले आप क्लियर ऑल उसके बाद सीएलसी उसके बाद स्टेप 1 गिवन डेटा तो ये क्या क्या डेटा गिवन है एक तो पावर गिवन है RPM गिवन है speed गिवन है डेट वन कितने थे 20 डेट टू 50 डेट थ्री 30 डेट फोर 60 मॉड्यूल 4 अल्फा
अल्फा, देखो मैं अल्फा कैसे लिख रहा हूँ, ए एल पी एच ए ऐसे लिख रहा हूँ अल्फा, है ना, बिकॉज मैटलैब विल नॉट टेक अल्फा, है ना, रोमन लेटर्स मैटलैब विल नॉट एक्सेप्ट, सो आई एम राइटिंग अल्फा ए एल पी एच ए इक्वल टू 20 सेमीकोलन। और क्या गिवन है क्वेश्चन में, मेरे ख्याल से इतना ही डाटा गिवन है, है ना, और यदि कुछ और भी गिवन होगा तो हम बाद में पढ़ा देंगे, अभी आगे चलते हैं। So this is percent step one. Now I'm moving to step number two. Step two में क्या करेंगे? We will calculate the force. या हम लिख सकते हैं force analysis of gear one and two या first stage या gear one and two. Gear one. तो इस step में gear one और two के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है? तो देखो हम क्या करेंगे? सबसे पहले हम torque निकाल लेंगे. MT1 is given by 60E6. 60E6. E6 का मतलब मैटलैब में वही होता है 10 to the power 6. ठीक है? देखो कई तरह से लिख सकते हैं. जैसे मुझे 60 into 10 to the power 6 लिखना है, तो मैं इसको लिखूंगा मैटलैब में 60E6. एक तो ये तरीका है. दूसरा तरीका ये भी है, 60 into 10 power 6, 60 into 10 power 6, दोनों ही ठीक है, दोनों ही सही है ना, दोनों से सेम आंसर ही मिलेगा, दोनों सिंटेक्स सही है, ये सिंटेक्स थोड़ा ज्यादा बेटर है, 60E6, so I will write 60E6, 60 into 10 to power 6 into kilowatt divided by 2 pi, pi के लिए pi और n1 because we are working on gear number 1, और ये denominator में हमको क्या लगाना पड़ेगा, bracket, if we will not use the bracket part then what will happen, it will divide by 2 and pi and n1 will be multiplied in the numerator part, तो सब आंसर गलत हो जाएगा, है ना, so this bracket is necessary, ऊपर bracket लगाने की कोई जरूरत नहीं, है ना, numerator में तो multiply हो रहा है, तो multiply numerator में हो, there is no need to put any in bracket over here. ठीक है, सो जस्ट पुट अ सेमीकोलन ओवर हियर, सेमीकोलन हम क्यों लगा रहे हैं, वी डोंट वांट एनी आउटपुट ऑन द स्क्रीन टिल नाउ, बाद में जब रिजल्ट्स पूरे निकल जाएंगे तब हम रिजल्ट्स को प्रिंट आउट करेंगे, है ना, वी विल प्रिंट आउट द रिजल्ट्स लेटर ऑन, करेक्ट, सो दिस इज टॉर्क, आफ्टर फाइंडिंग द टॉर्क यू विल फाइंड द टेंजेंशियल फोर्स 2 मल्टीप्लाइड बाय एम वी1 डिवाइडेड बाय डी1, अब इस लाइन पे जब मैटलैब आएगा किलोवाट उसको यहां से मिल जाएगा 5, 5 की वैल्यू 3.14 अपने आप वो ले लेगा, n1 उसको यहां से मिल जाएगा 720, तो इस लाइन में कोई एरर नहीं है क्या, अब यहां पे आएंगे 2 into MT1 उसे यहां से मिल गया पहले वाले स्टेप से, D1 तो कहीं भी नहीं है, तो इट विल गिव यू द एरर, वो बोलेगा D1 इज नॉट डिफाइंड, D1 इज Not defined. तो आप D1 को define कर दीजिए, D1 यूज करने से पहले, है ना, यहाँ कर सकते हैं, यहाँ कर सकते हैं, इस लाइन से पहले कहीं पर कैलकुलेट कर लीजिए, तो चलिए गिवन डाटा में कर लेते हैं, D1 is given by M multiplied by Z1, M उसको यहां से मिल जाएगा, Z1 यहां से मिल जाएगा, तो D1 में कोई प्रॉब्लम, करेक्ट, सिमिलरली D2 is M multiplied by Z2, D3 is M multiplied Z3, D4 is M multiplied Z4, जरूरत पड़े तो निकालिए, नहीं जरूरत पड़े तो मत निकालिए, है ना, ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि आपको सारे की जरूरत पड़ेगी, हो सकता है आपको केवल D1 की पड़े और D4 की पड़े, ठीक है, या D1 और D3 की पड़े, देख लीजिए आपको जो जो जरूरत पड़े, अभी D1 की जरूरत पड़ गई, मैंने निकाल के छोड़ दिया सर, तो PT1 ये हो गया हमारा, PT1 फाइंड होते ही आप लिख लीजिए PT2 इक्वल टू PT1, दोनों तो सेम हो, ठीक है, इसके बाद आप लिखिए PR1 इज PT1 मल्टीप्लाइड टेंजेंट 10 डी अल्फा, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, 10 डी, डी का मतलब है डिग्री,
हमारा एंगल जो अल्फा है वो किस में है, डिग्री में है या रेडियन में है? डिग्री, डिग्री में. सो दैट्स व्हाई वी आर यूजिंग tan d. यदि रेडियन में हमें यूज करना होता तो हम d का इस्तेमाल नहीं करते, ठीक है. सो pt1 मल्टीप्लाइड बाय tan b अल्फा, अल्फा इज द एंगल जो हमें यहां से मिल जाएगा, है ना, pt1 यहां से मिल जाएगा. तो इस लाइन में आपको एरर नहीं आएगी. इसके बाद pr2 इज गिवन बाय pr1 because they are equal in magnitude but opposite in touch. So I think this step is complete. Force analysis of the gear 1 and 2 is now complete. देखो कितना छोटा सा कोड बना है. 1, 2, 3 only 3 lines force analysis. Gear 1 or 2 be complete force analysis. In the similar way you can perform the force analysis of gear 3 and 4. So we 3 line aayenge. उसमें भी तीन ही लाइन आती है. तो मेरे ख्याल से आप कर लेंगे, आप अपने आप कोडिंग कर लेंगे. यस सर. हां तो कॉन्फिडेंस आ जाएगा आपको, है ना, यू कैन डू. चलिए बताइए, मैं लिखूंगा आप बोलेंगे, है ना. तो अब मैं अगला स्टेप लिख रहा हूं यहां पर, है ना. आई एम राइटिंग द नेक्स्ट स्टेप ओवर हियर. सो ये दिख रहा होगा यहां पर परसेंटेज स्टेप force analysis of gear 3 and 4. बताइए, मैं नहीं लिखूंगा, आप बोलेंगे. क्या लिखूं, एक एक लाइन बताते जाओ. एक लाइन बताते जाओ. सर पहले N2 के लिए लिखेंगे. N2 के लिए बिल्कुल बोलते जाइए. 60 बोलते 60 E6 into 5 into kilowatt. Kilowatt. Divided by 2 pi N2. Into N2. Bracket. Semicolon. Sir, N2 के लिए उसके पहले डिफाइन करना पड़ेगा. बिल्कुल करना पड़ेगा, क्योंकि n1 डिफाइंड है, n2 डिफाइंड नहीं है. तो n2 हमें डिफाइन करना पड़ेगा, बिल्कुल करना पड़ेगा. तो n2 को यहां पे कर देते हैं डिफाइन, गिवन डाटा में. यस सर. n2 इज गिवन बाय n1 n1 इनटू z1 डिवाइडेड बाय z2 z1 बाय z2 n2 बाय n1 ये n1 है, n2 बाय n1 इज z1 बाय z2. ये तो फार्मूला है. तो n2 is given by n1 into z1 by z2. n1 उसे यहां से मिल जाएगा 720, z1 20 है और z2 30. अब n1 क्लियर हो गया, n2 क्लियर हो गया, तो अब इसमें एम्पलीट्यूड में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी. गुड, गुड लाइन. अब बताइए अगली लाइन क्या होगी. pt2 नहीं, pt pt2 तो निकल चुका ना, pt2 तो निकल चुका. सॉरी pt3. यस सर. PT3. तो चलिए PT3 इक्वल टू 2 इनटू MT3 MT3 बाय D3. अब देखो PT3 में MT3 का यूज हो रहा है और MT3 MT2 के बराबर है. तो आप इससे पहले MT3 को डिफाइन कर दो. MT3 इज गिवन बाय MT2, क्योंकि MT3 MT2 बराबर क्यों है, क्योंकि वो एक ही गियर एक ही शाफ्ट है. सेकेंड गियर और थर्ड गियर एक ही शाफ्ट में है, तो उनके टॉर्क अलग अलग हो ही नहीं सकते, उनकी आरपीएम अलग अलग हो ही नहीं सकती. ठीक है, 288 आरपीएम ही रहेगी. करेक्ट, टॉर्क बराबर रहेंगे. तो जो आपने एमपी टू निकाला है वही एमपी थ्री होगा और एमपी थ्री हमने यहाँ यूज कर लिया, तो पीटी थ्री हमारे फाइन करने में कोई दिक्कत नहीं. अच्छा डी थ्री बताओ, डी थ्री अवेलेबल है? यस, डी थ्री तो अवेलेबल है. एंड इनटू जेड थ्री हम निकाल चुके हैं. तो दिस पार्ट इज क्लियर. अब PT3 के बाद आगे क्या लिखें? PR3. PR3 निकाल लो. बिल्कुल सही. तो PR3 इज गिवन बाय PT3 इनटू 10 d 20 ब्रैकेट अल्फा. वेरी गुड, PR3 हो गया. अब सर PT4 को PT3 के इक्वल और PR4 को PR4 3 के इक्वल. बहुत अच्छा. PR4 is PR3, PT4 is PT3, PR4 is PR3.
तो सारे फोर्स निकल गए. सो फोर्स एनालिसिस ऑफ गियर 3 एंड 4 इज आल्सो कंप्लीट. देखो वही तीन लाइन है 1 2 3. ये तो छोटा सा है कि 3 लेफ्ट. चलिए अब ये हो गया हमारा. और आपको पिक्स लेना है तो ले लीजिए. मैं इसको अभी रब करूंगा. अभी हम एक स्टेप रिजल्ट और स्क्रीन पर कुछ नहीं आएगा प्रोग्राम रन होने से. अब हमें स्क्रीन पर प्रिंट करना है फोर्सेस की वैल्यू को, है ना. तो लास्ट स्टेप विल बी टू प्रिंट द रिजल्ट्स, है ना, आउटपुट, टू प्रिंट द आउटपुट ऑन द स्क्रीन. तो मेरे ख्याल से आप सब पे ले चुके होंगे. रब कर रहा हूं. तो स्टेप नंबर फोर, स्टेप नंबर फोर, प्रिंटिंग. The results. तो प्रिंट करने के लिए कौन सी कमांड होती है? F print F. कॉमा ब्रैकेट, कॉमा, एक और कॉमा, कॉमा वेरिएबल. ऐसी होती है ना? मैंने बताया होगा पिछली क्लास में भी. तो आप बिल्कुल उसी तरह से करिए. सर सेम. हाँ सेम तरह से करना है. तो हमको सबसे पहले PT1 को प्रिंट कराना है. तो हम लिखेंगे टेंजेंशियल फोर्स. Tangential force on gear 1 and 2, दोनों का एक साथ कर देते हैं, दोनों का बराबर. On gear 1 and 2 will be, है ना, will be percentage D. यहाँ पर वैल्यू प्रिंट हो जाएगी जो भी होगी. उसके बाद यूनिट न्यूटन, कॉमा वन, एक छोटा कॉमा और वेरिएबल का नाम PT1. टेंजेंशियल फोर्स प्रिंट हो जाएगा. ज्यादा उधर लिख दिया, दिख नहीं रहा वो साइड में खुला था. मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूं. गियर 1 एंड 2 विल बी व्हाट आपको इक्वल टू परसेंटेज डी न्यूटन कॉमा 1 कॉमा वेरिएबल का नाम PT1. अब दिख रहा होगा? यस सर. तो टेंजेंशियल फोर्स ऑन गियर 1 एंड 2 इक्वल टू परसेंटेज डी. ये वो स्थान है जहां पर PT1 की वैल्यू प्रिंट हो जाएगी. ठीक है. अच्छा आंसर भी चेक कर लो. PT1 हमारा कितना आया था, बुक में कितना आंसर दिया है, मैच कर लीजिए. इसमें बुक में दिया है 1657.86. हमारा कितना आया जरा बताओ. 1657.86 और हमारा शायद 1658 बताया था आपने. यस सर. ये सही है ना? बिल्कुल सही है, बराबर ही आ रहे हैं. नो इशू. उसके बाद 603.41 दिया रेडियल. हमारा कितना आया था? 603.46. ये सही है ना? थोड़ा बहुत तो पाई की वैल्यू से भी अंतर आ जाता है, तो उसमें कोई परेशानी नहीं है. और थर्ड सेकंड स्टेज में आंसर आए 2763.11. ओके आंसर है ना, अनसॉल्व क्वेश्चन के. और आपका कितना आया था? 2763.1. एग्जैक्टली सेम है ना. एंड द लास्ट आंसर इज रेडियल कंपोनेंट का है 1005.69. न्यूटन. और आपका कितना आया था? 1005.686. 6.66 हो गया. गुड, ऑल आंसर्स आर करेक्ट. तुम्हारा टेंजेंशियल फोर्स प्रिंट हो गया. अब हम सेम इसी तरह से आप कर लेना, है ना. मैं लिखूंगा नहीं ज्यादा. F प्रिंट F कॉमा टेंजेंशियल की जगह कर देना रेडियल. बाकी सब सेम. परसेंटेज डी भी सेम. PT1 की जगह PR1. एवरीथिंग इज सेम. रेडियल कंपोनेंट या रेडियल फोर्स ऑन गियर 1 एंड 2 इज परसेंटेज डी एंड PR1 सेम. ठीक है, तो रेडियल कंपोनेंट प्रिंट हो गए. अब जैसे 1 और 2 के लिए वैसे ही 3 और 4 के कर लेना. दो लाइन और आएंगी एफ एंड एफ की. ठीक है. टेंजेंशियल फोर्स ऑन गियर 3 एंड 4 इक्वल टू परसेंटेज डी PT3. ऐसे रेडियल कंपोनेंट PT3R हो जाएगा. कर लोगे आप तो. डन. सो वी हैव कंप्लीटेड द मैटलैब प्रोग्राम विद द फोर्स एनालिसिस. तो ये आप ऑक्टेव में बना लीजिएगा.
है ना, फाइल रेडी करते रहिएगा, ये मत समझिए कोरोना चल रहा है, चलने दीजिए, जो भी चल रहा है ऑनलाइन क्लासेस के अकॉर्डिंग अपने प्रोग्राम बनाइए, प्रोग्राम को रन करिए, रन करने के बाद उसका आउटपुट आप मुझे भेजिए मेल के थ्रू या फिर व्हाट्सएप के थ्रू, ठीक है, जिसका भी आप मेरे पास आ जाएगा इट मीन्स यू हैव कंप्लीटेड। ऑक्टेव में बनाइए है ना, तो उसका कोड भी भेजिए मुझे और इसका रन करने के बाद क्या आउटपुट आ रहा है वो भी भेजिए, ठीक है। एक चीज और कर सकते हैं आप, अभी ये सारी चीजें एक ही लाइन में प्रिंट हो जाएंगी है ना, तो आप इसमें स्लैश एन यूज कर देना है ना, यहाँ पे शुरुआत में लगा देना बैक स्लैश एन, फर्स्ट लाइन पूरी प्रिंट होने के बाद सुनिए स्लैश एन से अगली लाइन में प्रिंट होगा, फिर स्लैश एन, फिर स्लैश एन, स्लैश एन, हर लाइन पर स्लैश एन कर देना, तो नेक्स्ट लाइन नेक्स्ट लाइन नेक्स्ट लाइन आता जाएगा, अदरवाइज वो एक ही लाइन बहुत लंबी हो जाएगी, ठीक है। स्लैशन लगा दीजिए सर, पेज नंबर कौन से ऊपर है? 678 678 पेज पे है ना, फोर सेलाइन समझने के लिए अच्छा क्वेश्चन है ना, और गेट के एग्जाम में भी इस तरह के कंपाउंड गेट ट्रेन के क्वेश्चंस आते हैं जिसमें वो सिर्फ फोर्स की वैल्यू पूछते हैं, है ना, बताइए ये दिस इज द डायग्राम, दिस इज द डेटा, व्हाट इज द रेडियल रेडियल कंपोनेंट या व्हाट इज द टेंजेंशियल कंपोनेंट ऑन गियर 3, बस गियर 3 का पूछ ले, उनको बाकी से मतलब नहीं, लेकिन करना पूरा पड़ जाएगा आपको पीआरसी निकालने के लिए, है ना, डायरेक्ट समझे या नहीं? ओके सर, तो ये आपके कंसेप्ट होना चाहिए है ना, इससे आपका फ्री बॉडी डायग्राम भी क्लियर हो गया, मैटलैब कोडिंग भी आपकी ऑलमोस्ट क्लियर है, बस आपको ऑक्टेव में करना है, थोड़ा बहुत एरर आएंगे उनको दूर करिए, है ना, दूर हो जाएंगे एरर, अपने आप समझ में आ जाएगा कौन सा वेरिएबल डिफाइंड नहीं हुआ, क्या रह गया, किसमें सिंटैक्स रह गया, तो आपकी कोडिंग इंप्रूव हो जाएगी उसके ऊपर, ठीक है। तो आज मेरी क्लास अब खत्म होती है, आपकी कोई क्वेरी है तो प्लीज बताइए, else I will end this। कितने लोग हैं मेरे साथ अभी? 18 participants। कृष्ण चौहान, अर्जित राठौर, कुणाल पराशर, अभिषेक, धर्मराज, हाँ धर्मराज कोई क्वेश्चन है क्या? हरि कृष्ण, योगीराज, मृदुल अग्रवाल, अनुज, अर्पित लोहानी, दीपक, क्षितिज गौर, दिव्यांशु, चेतन सिंह पोनिया, उत्कर्ष गौर, ठीक है, काफी लोग हैं मेरे साथ। तो, नहीं है सर, एंड कर दीजिए। ठीक, ओके, थैंक यू, थैंक्स फॉर लिसनिंग, थैंक्स फॉर वाचिंग, स्टे होम, स्टे सेफ।